वेलकम टू माय नॉलेज वाइट सीरीज़। हमारी नॉलेज वाइट सीरीज़ में आपका स्वागत है। द टेलर बर्ड बिल्ड्स इट्स नेस्ट बाय वीविंग द twigs, leaves and grass with the help of its beak. That's why it is called a टेलर बर्ड। टेलर बर्ड एक ऐसी बर्ड है जो अपना नेस्ट वीविंग करके सिलाई करके बनाती है। ये ट्विग्स, लीव्स एंड ग्रासेस को अपनी चोंच की हेल्प से वीविंग करती है एंड नेस्ट बनाती है और इसीलिए इसको टेलर बर्ड बोलते हैं। प्लीज़ लाइक, शेयर द वीडियो एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू।